नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो सी एज्युकेशन महाराष्ट्र चॅनलमध्ये आपले स्वागत आहे आज आपण येतासावी विषय हिंदी आकारिक चाचणी क्रमांक दोन प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित पाहणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका एकोणवीस गुणांसाठी आहे वेळ एक तास आहे प्रश्न क्रमांक पहिला निम्नलिखित प्रश्नो के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो सोने से कौन कोणकोणसी चीज़ें बनाई जाती हैं उत्तर सोनेसे माला अंगूठी कंगन चुडिया चीज़ें बनाई जाती हैं विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय तक्षशिला या नालंदा को माना जाता है थ्री आनंद महोत्सव में रखे बोर्ड पर क्या लिखा था उत्तर आनंद महोत्सव में रखे बोर्ड पर आइए आइए हमें गलत साबित करके हज़ार रुपये ले जाइए चार हमारी जिम्मेदारी क्या है सबको सच्ची राह दिखाना हमारी जिम्मेदारी है डाकघर में कौन कौन से काउंटर होते हैं उत्तर डाकघर में बचत खाता मनी ऑर्डर रजिस्ट्री टिकट ये काउंटर होते हैं प्रश्न क्रमांक दोन कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो दोन गुणा सा हा प्रश्न है एक सत् सत्कर्मो की टिंबटिंब से जीवन से रंग भरना जी तुलिका दोन एक कठपुतली हाथ में एक टिंबटिंब लेकर आई नारियल पुढचा प्रश्न निम्नलिखित शब्दोंके शब्द लिखो देह शरीर सुधा अमृत आख नेत्र पुढील प्रश्न निम्नलिखित शब्दोंके विरुद्धार्थी शब्द लिखो अंधेरा प्रकाश जीवन मृत्यू महंगा सस्ता पुढील प्रश्न निम्नलिखित शब्दोंके बहुवचन रूप लिखो संस्कृती संस्कृतीया रुपया रुपये औषधी औषधिया दोन गुण हा प्रश्न है त्यानंतर ब प्रश्न सही विधान के सामने सही का और गलत विधान के सामने गलत का चिन्ह लगाओ तीन गुणा सा हा प्रश्न है बैंक में केवल महिला कर्मचारी काम करती है गलत दूसरा वाक्य गलत है तीसरा वाक्य सही है प्रश्न क्रमांक तीन क्या तुम जानते हो तीन गुणा सा हा प्रश्न है भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है उत्तर दिल्ली भारत का अधिक जनसंख्या वाला शहर है किस ग्रह को भोर का तारा कहते हैं शुक्र ग्रह को भोर का तारा कहते हैं भारत में कितने राज्यों और कितने केंद्रशासित प्रदेश हैं भारत में अट्ठाईस राज्यों और आठ केंद्रशासित प्रदेश हैं प्रश्न क्रमांक चार नीचे दी गई संज्ञाओं का वाक्य में प्रयोग करो दोनों गुणा हा प्रश्न है पानी, पानी हमारे लिए बहुत काम का है भीड लोगों की भीड है भारत भारत हमारा देश है, अशा प्रकारे आपण हिंदी विषयाची संपूर्ण प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित पाहिलेली आहे धन्यवाद जर तुम्हाला हा हा व्हिडिओ आवडला असेल तर प्लीज लाईक करा